हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ARK। आई एम डॉक्टर मोहित। फ्रेंड, आज हम बात करने जा रहे हैं बायोडाइल कफ सिरप की। क्या इसका इस्तेमाल होता है, कब इस्तेमाल करा जाता है, इस बारे में करेंगे विस्तार से जानकारी। इससे पहले मेरी गुजारिश है, वीडियो में आगे बढ़ें और आप मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें, घंटी के बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। बायोडाइल कफ सिरप, इसमें अमोनियम क्लोराइड, डाइफेनहाइड्रेमाइन हाइड्रोक्लोराइड, सोडियम सिट्रेट और मेंथॉल होता है। ये एक कफ सिरप है। रिड्यूस कफिंग, रिलीज स्नीजिंग, रनिंग नोज, सोटर सोर थ्रोट, यानी कि ये खांसी में, छींकों में, नाक बहना, गले में तकलीफ़ होना, गले में बलगम जम जाना, इस सब में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और किसी पेशेंट को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, छींकें आ रही हैं, एलर्जी हो गई है, नाक बह रही है, इसका ज़ुकाम हो गया है, गले में बलगम जम गया है, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो गया, सांस फूल रही है, खांसी इतनी ज़्यादा होती है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है, छींकें बहुत ज़्यादा आती है, तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें 100 ml की शीशी है, 110 रुपये MRP। इसे मार्केटिंग करती है एंटेक्स फार्मा लिमिटेड, एल्डर वेलनेस। ये बहुत अच्छी कंपनी, अच्छी दवाइयाँ, मेडिसिन वगैरह मार्केट करती है, बनाती है। मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्रेसिव लाइसेंस प्राइवेट लिमिटेड। अमोनियम क्लोराइड 138 mg, डाइफेनहाइड्रेमाइड हाइड्रोक्लोराइड 14.08 mg, सोडियम सिट्रेट 57.03 mg, मेंथॉल 1.14 mg। ये हर मेडिकल शॉप पर बहुत आसानी के साथ मिल जाते हैं। इसका इस्तेमाल करने का तरीका: अडल्ट में एक ढक्कन सुबह, दोपहर, शाम गुनगुने पानी से, और जो 5 साल के बच्चे हैं या उससे कम है तो 2.5 ml सुबह, दोपहर, शाम दे सकते हैं। फिर ये नॉलेज पर्पज वीडियो है, इसे अपने डॉक्टर, फैमिली डॉक्टर राय लें, फिर इसका इस्तेमाल करें, अपने आप इसे इस्तेमाल करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग फॉर वीडियो। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।